हाइएना को लोग बस हंसने वाला जानवर समझते हैं, पर सच ये है कि ये जंगल का सबसे डार्क किलर है। फैक्ट नंबर 5, हिएना स्प्रे को जिंदा ही खाना शुरू कर देते हैं। ये पहले मारते नहीं, सीधा बॉडी से चंक्स तोड़ते हैं। फैक्ट नंबर 4, हिएना का बाइट फोर्स लायन से भी ज्यादा स्ट्रांग होता है। ये हाथी की हड्डियां तक तोड़ सकता है। फैक्ट नंबर 3, हिएना का हंसना एक्चुअली स्ट्रेस और एग्रेशन का सिग्नल होता है। ये हंसी नहीं, वार्निंग होती है। फैक्ट नंबर 2, फीमेल हाइएना मेल से ज्यादा पावरफुल होती है। उसका बॉडी स्ट्रक्चर इतना कॉम्प्लेक्स होता है कि साइंटिस्ट्स भी पहले कंफ्यूज हो गए थे। फैक्ट नंबर 1, हाइएना सिर्फ शिकार नहीं करते, ये ग्रेव्स खोदकर ह्यूमन बॉडीज तक खा चुके हैं। इसीलिए कुछ कल्चर्स में इन्हें कर्स्ड माना जाता है।